आज हमारे पास 15 प्रो मैक्स आया हुआ है जिसका बैक ग्लास टूट चुका हुआ है। तो आज हम इसको चेंज करेंगे और गैस करें ये 15 प्रो मैक्स का कौन सा कलर है। स्टेप बाय स्टेप पूरे प्रोसीजर आपको दिखाते हैं, आप गौर से देखिएगा। सबसे पहले यहाँ पे हमने बैक ग्लास को ओपन कर लिया हुआ है और सेकंड क्वेश्चन मेरा आपसे ये है कि हमने इसको लेजर क्यों नहीं लगाई। अब बैक ग्लास उतारने के बाद हमने इसको सील लगाई, सील लगाने के बाद उसकी पैकिंग उतार ली है और एंड पे हमने बैक ग्लास नया अच्छे ग्रेड का उसके ऊपर पेस्ट कर दिया हुआ है। यहाँ पे हमारा फोन रेडी हो चुका हुआ है। इसी तरह अगर आप भी चाहते हैं अपने आईफोन का बैक ग्लास चेंज करवाना बड़ी रीजनेबल प्राइसेस में, तो आईफोन रिपेयरिंग लैब से राब्ता करें। अल्लाह हाफिज।